बिल्ली को इन डॉग्स के साथ ही पाला गया था, इसलिए उसे उनके बीच में सोना बहुत पसंद था। वो अक्सर उनके सोते समय धीरे से उनके बीच में चली जाती और उनसे लिपट कर सो जाती। उसका मालिक कभी कभी हैरान हो जाता जब वो अचानक से कहीं गायब हो जाती, लेकिन वो हमेशा उसे डॉग्स के बीच में ही पाते थे। एक दिन एक डॉग ने बहुत सारे पपीज को जन्म दिया। बिल्ली तुरंत उनके पास गई और पिल्लों के बीच में ही लेट गई। जब पिल्ले उसे परेशान करते तो वो उन्हें प्यार से समझाती। अगर आपको भी इनकी फ्रेंडशिप सच्ची लगी हो तो वीडियो को